हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है सबके। उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। तो दोस्तों, आपने भी अक्सर ये बात देखी होगी, जब भी हम बाइक लेके जाते हैं और लाकर उसको खड़ा करते हैं, अपना इंजन ऑफ करते हैं, तो उसमें थोड़ी देर बाद कट कट जैसी आवाज़ आती है। मैं पहले ये सोचता था कि जब इंजन के अंदर कोई मूवमेंट नहीं हो रही तो ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। तो इस चीज़ को जानने के लिए मैं बड़ा क्यूरियस था, और इस छोटी सी वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि इंजन में से जो आवाज़ आती है वो क्यों आती है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक यही रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आप ये वीडियो पूरी देखते हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर जाना कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहली जो बात यहाँ पे आती है वो आती है कि ये जो आवाज़ आती है वो हमारे इंजन से ना आके हमारे साइलेंसर से आती है। अब वो क्यों आती है वो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, होता क्या है, हमारा जो साइलेंसर होता है वो जो इंजन से एग्जॉस्ट गैसेज आती हैं उनको बाहर निकालने के लिए लगा होता है, ताकि एक तो नॉइज़ कम हो और वे इजीली बाहर निकल सकें। लेकिन साइलेंसर के अंदर एक हमारा कैटालिटिक कन्वर्टर लगा होता है, जिसका काम क्या होता है, जो एग्जॉस्ट गैसेज हैं उनमें हार्मफुल गैसेज जो हैं उनको नॉर्मल गैसेज में कन्वर्ट करके जो ज़्यादा हार्मफुल ना हो उनको बाहर निकाल ले। क्योंकि हमारे इंजन के अंदर से कार्बन मोनोऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड, तो इस तरह की गैसें निकलती है। उनमें से वो कार्बन मोनोऑक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट कर देता है, पानी में कन्वर्ट कर देता है, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन को अलग अलग कर देता है। तो इस तरीके से हमारा कैटालिटिक कन्वर्टर काम करता है। अब कैटालिटिक कन्वर्टर के अंदर हमारे अलग अलग मेटल्स लगे होते हैं, जिनसे हमारी जो एग्जॉस्ट गैसेज हैं वो पास होकर गुजरती हैं। अब होता क्या है, जो हमारी एग्जॉस्ट गैसेज होती हैं वे बहुत गर्म होती हैं, जिसकी वजह से वे मेटल्स से जब पास होकर गुजरती हैं तो वे एक्सपेंड करती हैं। क्योंकि मेटल्स में जब हीट जाएगी तो उनके एटम्स के पास एनर्जी ज़्यादा होगी और मेटल्स हमारा एक्सपेंड करता है। ठीक है। अब उसके बाद जब आप बाइक को वापस खड़ा कर देते हो तो वे वापस से ठंडा होने लगते हैं, जिसके बाद वो मेटल्स कॉन्ट्रैक्ट करने लगता है। अब मेटल्स अलग अलग हैं तो उनका कूलिंग कोफिशिएंट भी अलग अलग है, और उनके जो ठंडा होने की दर है वो भी अलग अलग है, जिसकी वजह से कोई जल्दी ठंडा होगा, कोई थोड़ा लेट ठंडा होगा। तो उनके बीच में एक रबिंग टाइप होती है, जिसकी वजह से ये कट कट जैसी आवाज़ सुनने को मिलती है। तो दोस्तों, वैसे मैंने कैटालिटिक कन्वर्टर के ऊपर एक अलग से वीडियो बनाई है, वो बहुत पहले बनाई थी। आप चाहो तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो भी आप देख सकते हो। उसमें मैंने डिटेल में बताया कि कैटालिटिक कन्वर्टर हमारा कैसे काम करता है, कौन कौन से मेटल इसके अंदर लगे हुए होते हैं। तो दोस्तों, यही थी वीडियो। इसमें मैंने बताया कि हमारी जो आवाज़ आती है वो हमारी साइलेंसर से आती है, और इंजन का इसमें कोई रोल नहीं होता। आई होप आपको समझ आई होगी ये वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आपको कमेंट करके तो बताना ही है। बाकी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।